इस लकड़ी को मैं साफ करने के लिए ले जाता हूँ। इसका प्रयोग मैं सब्जी काटने के लिए करूँगा। मंगू, तुम्हें कितनी बार समझाया है, काली हुई लकड़ी का प्रयोग मत किया करो। ये देखो अंदर से कितनी ज्यादा खराब हो गई है, मगर तुमने इसे तोड़ क्यों दिया? जाओ अब नई बना कर लाओ, वरना तुम्हारी खैर नहीं। अरे हाँ, लाता हूँ भाई। दोस्तों, आज मैं मंगू के लिए अच्छी गुणवत्ता वाली लकड़ी को बनाने वाला हूँ। वैसे भी मंगू भाई मेरे बुरे समय में बहुत ज्यादा काम आते हैं और मेरी बहुत ज्यादा हेल्प भी करते हैं, इसलिए मैं भी उनके लिए एक नया लकड़ी बना सकता हूँ। लेकिन दोस्तों, अगर आप एक जीनियस हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और 11 + 7 कितना होगा कमेंट में जरूर बताना। ये लो मंगू भाई, आपकी लकड़ी पकड़ लो।